इंगेनिया कंपनी का ये एसी देखकर मैं एक बात तो जरूर कहना चाहूंगा। एसी की दुनिया में 10 से भी ज्यादा नए ब्रांड ऐसे आ चुके हैं कि जिनका हमने कभी नाम ही नहीं सुना। तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि हमें ये एसी लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए और इसके पीछे का सच क्या है। इसमें 80% कंपनियां तो ऐसी है कि किसी नई कंपनी का नाम यूज करके कोई फेमस ब्रांड अपने ही प्रोडक्ट को बेच रहा है। जैसे फ्लिपकार्ट रियलमी के नाम से, रिलायंस बीपीएल के नाम से, पैनासोनिक एंकर के नाम से और मित्सुबिशी आकाबिशी के नाम से। और ये इंगेनिया वर्लपूल का ही दूसरा ब्रांड है। और ये बड़े ब्रांड ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि आज से 5 साल पहले किसी भी कस्टमर को 25 से 30 हजार की रेंज में अच्छा एसी मिल जाया करता था। और अब इस महंगाई के जमाने में वो चीज पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन लोगों को अब भी 25 से 30 हजार की रेंज में ही एसी चाहिए। तो इसीलिए ये बड़े ब्रांड क्वालिटी को कम करके नए नाम से इस रेंज में एसी सेल करते हैं। इससे किसी ब्रांड के नाम पर डायरेक्ट इफेक्ट भी नहीं पड़ता।